नाजरीन, ये प्लांट है तुलसी प्लांट। इसके कुछ पत्ते हमें लेने हैं। ये जो है बहुत ही ज़्यादा दवाई में इस्तेमाल होता है, हर तरह से, कॉमन कोल्ड के लिए, बुखार के लिए, एंटी मलेरियल भी है। और इसका जो है हम इस्तेमाल करेंगे जोशानदे में। नाजरीन, ये जो है टी ग्रास है, जिसे कि फीवर ग्रास भी कहते हैं, हिंदी में इसे जोर बूटी कहते हैं। और ये इसकी प्रॉपर्टीज़ इतनी ज़्यादा है कि एंटी फंगल, एंटी पायरेटिक, एंटी मलेरियल और कॉमन कोल्ड में इसका बहुत अच्छा असर है, क्योंकि ये एंटीवायरल है। और हम लोग जो है, हमारे चूँकि गार्डन में लगी हुई है, किचन गार्डन में, इसलिए जो है हम इसी का इस्तेमाल करते हैं जब भी कॉमन कोल्ड, नज़ला होता है या खांसी होती है। तो इसका जो काढ़ा बनाया जाएगा, मैं बताऊंगी इसको किस तरीके से यूज़ करना है। इसकी पत्तियों को लेना है, ये पत्तियां हम ले रहे हैं। मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा जोशानदा लेके आई हूँ जो कि होममेड है और बहुत ही ज़्यादा कारामद है। ये सोर थ्रोट, कॉमन कोल्ड, बुखार और डाइजेशन को भी इम्प्रूव करने में काम आता है। ये एक तरीके की ग्रीन टी है होममेड। आप इसे ज़रूर इस्तेमाल करिए। आइए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। ये चंद पत्तियाँ जो कि गार्डन से मैंने अपनी उठाई हैं, तुलसी की पत्तियाँ हैं ये। इसको अच्छे साफ तरीके से मैंने 3 पानी से धो लिया है, साफ पानी से। फिर ये जो है, ये टी ग्रास है, ये भी आसानी से उग जाती है। इसको भी हमने अपने गार्डन में उगाया है। इसको हम कट करेंगे अच्छी तरह धो के। इसको इस तरीके से हम जो है कट कर लेंगे। इन पत्तियों को बारीक बारीक काटने की कोशिश करते हैं, ताकि इसकी जितनी भी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ है वो अच्छी तरीके से डिज़ोल्व हो जाए काढ़े के अंदर। अब हम जो है एक पॉट को गैस पे रखेंगे, उसमें 2 कप पानी डालेंगे। फिर हम इसमें गैस को ऑन करेंगे और इसमें जो है ये पत्तियां डाल देंगे। इनकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ मैं आपको बता चुकी हूँ। इसको हम ढाँप देंगे ताकि इसमें अच्छी तरीके से बॉईल आ जाए। जब ये उबल जाएगा तो इसको हम छान लेंगे। देखिए हम किस तरीके से इसको एक बहुत ही अच्छे काढ़े या जोशानदे में तब्दील करते हैं। और ये ग्रीन टी भी जो आप है इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अब अच्छे तरीके से बॉईल हो चुका है और इसको बॉईल करने में हमें जो है 10 मिनट का टाइम लगा है, क्योंकि ये 2 कप को हमें जो है 1 कप में चेंज करना है, यानी इतना उबालना है कि ये 1 कप रह जाए। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको जो है हम स्ट्रेन करते हैं इस स्ट्रेनर से। नाजरीन, हमने इसको अच्छी तरीके से छान लिया है। ये गर्मा गर्म ग्रीन टी, या इसे आप जो है जोशानदा या काढ़ा भी कह सकते हैं, इसको आप इस्तेमाल करिए। इसमें जायके के लिए नाजरीन अब इसमें जो है हम शहद मिलाएंगे। शहद जो है ये बहुत ही ज़्यादा एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी रखता है और इसमें एक बहुत ही अच्छी का जायका भी इसका हो जाएगा। तो इसमें हम 1 टेबल स्पून शहद का इजाफा करेंगे। अगर आप चाहें तो हाफ टी स्पून भी मिला सकते हैं। और इसको जो है गर्मा गर्म आप इसको पी लीजिए, सुबह खाली पेट और शाम में। हमारे घर में हमेशा से इसी को इस्तेमाल किया जाता है वायरल डिजीज़ में। कार जो है हमारी जो है ये बहुत ही तजर्बे की चीज़ है। आप भी इसको इस्तेमाल करिए, शेयर करिए। आजकल तो बहुत ज़्यादा इसकी ज़रूरत है इसको पीने की। तो मैं समझती हूँ कि ये वीडियो जो है सदक़े जारिया के तौर पे आपको यकीनन पसंद आएगा। अस्सलाम वालेकुम।